वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अब कुछ बात कर लेते हैं सिंध के हवाले से भी, क्योंकि सिंध में एक बार फिर से शदीद बारिश और मुमकिन सैलाब के खतरे की जद में है। सिंध भी और हुकूमती इदारों ने दरियाए सिंध में पानी की सतह बढ़ने का खदशा जाहिर किया है, जिससे लाखों अफराद मुतासर हो सकते हैं। और ऐसे में सवाल ये है मेरा कि क्या सिंध गवर्नमेंट और ज़िला इंतज़ामिया एक बहरान से निपटने के लिए तैयार हैं या फिर नहीं। दूसरी जानिब कराची का बोसीदा इंफ्रास्ट्रक्चर वो भी हमारे सामने है, नालों की बंदिश भी सामने है, और फिर बिजली के निज़ाम की कमज़ोरी पहले से शहरियों के लिए मुश्किलात का बायस है। तो फिर अब क्या होगा? अगर इसी तरह से बारिशें हद से बढ़ गई तो सूरत हाल कितनी ज़्यादा संगीन हो सकती है, और आवाम को महफूज रखने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है जिस पर बात करेंगे। बिल्कुल ऐसे इसी पे बात करेंगे। लेकिन कल मैंने एक बहुत पॉजिटिव एक बयान सुना है अलीमा खान साहिबा की जानिब से। पहले वो सुन लेते हैं, फिर उसके बाद सिंध के हवाले से बात करेंगे। ये मत आइंदा कोई कहे कि सिर्फ हुकूमत की जिम्मेदारी है, हमारे इदारे पूरी कोशिश कर रहे होंगे। ये बिल्कुल ना कहें कि मरियम नवाज का खाली जिम्मेदारी है, हर पाकिस्तानी की जिम्मेदारी है अपने भाइयों और बहनों और बच्चों की मदद करें। दैट्स वेरी पॉजिटिव मैसेज फ्रॉम अलीमा खान। फाइनली हमें अलीमा साहिबा की जानिब से इस तरह के मैसेज देखने को मिला। ये टॉप लीडरशिप की जानिब से भी आना चाहिए, क्योंकि सैलाब है, ज़लज़ला है, इस तरह का कोई तूफान है, इसमें हम सबको एक हो जाना चाहिए। हुकूमत या फिर अपोजिशन नहीं बनना चाहिए। जो अच्छी चीज़ है उसको सामने लाना चाहिए। एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसी है गज़ल। ख़वातीन वज़ारत, इसी तमाम तर इशू के ऊपर सिंध का मामला है, तो हमने आज मदू किया सादिया जावेद साहिबा, जो कि तर्जुमान है सिंध गवर्नमेंट की। सादिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपको सुबह की सोच में खुश आमदीद कहते हैं। गज़ल ने इंट्रो में सिंध के हवाले से बात तो की, लेकिन सिंध हुकूमत ने मंगल और बुध की दरमियानी शब को दरियाई सिंध में सैलाब का खदशा जाहिर किया था, जिससे तकरीबन 16 लाख अफराद के मुतासिर होने का खतरा है। सो आपके नज़दीक सूरत हाल कितनी ज़्यादा संगीन हो सकती है मजीद? जी, सिंध हुकूमत ने अपनी तरफ से पूरी तैयारी की है। वैसे जो अंदाज़ा लगाया जा रहा है वो डैम्स की जो कैपेसिटी है गुड्डू की 12 लाख क्यूसेक और सक्खर की 9,60,000 क्यूसेक, उसी में पानी रहेगा। लेकिन सिंध हुकूमत ने तैयारी की है सुपर फ्लडिंग की, जैसे कि 2010 में सुपर फ्लडिंग हुई थी और गुड्डू से शायद 13 लाख क्यूसेक पानी गुजरा था। तो हमने तैयारी उसकी की है, पूरी तरह से सिंध हुकूमत तैयार है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला क़यादत, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी साहब पर्सनली सिंध के बैराजेस का अपडेट भी ले रहे हैं और उनको अपडेट रखा जा रहा है। चीफ मिनिस्टर साहब इस वक्त आज सारा दिन गुड्डू और सक्खर बैराजेस पर मौजूद थे। जहां तक आप लोग अगर बात करें कि रेस्क्यू और रिहैबिलिटेशन, तो उसकी हमने मुकम्मल तैयारी की है। पीडीएमए रेस्क्यू 1122 पूरी तरह से तैयार है। पाकिस्तान नेवी ऑन बोर्ड है और पाकिस्तान आर्मी जो है वो उसको हाई अलर्ट पे रखा है कि अगर खुदा ना खास्ता जरूरत पड़ी तो वो भी सही। तो सादिया साहिबा, जिस तरह से आपकी मुकम्मल तैयारियां तो हैं, लेकिन इसके साथ साथ अब ये जो सिचुएशन पैदा हो चुकी है, तो इमरजेंसी प्लान या रेस्क्यू ऑपरेशन की भी तैयारी आपकी मुकम्मल है? जी बिल्कुल। 1122 ने जो मेरे पास फिगर मौजूद है, कोई 600 पीडीएमए ने रेस्क्यू कैंप्स जो हैं सक्खर गुड्डू से लेकर कोटरी तक, जो दरिया की लेफ्ट बैंक और राइट बैंक है, उसमें जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है उसके साथ पॉइंट आउट कर लिए हैं। जो सरकारी इमारतें हैं जहां पर लोगों को अगर मुंतकिल करने की ज़रूरत पड़ी उनको एवैक्यूएट करा लिया गया है। लाइफ जैकेट्स, बोट्स, सब जो है वो मौजूद। ठीक हो गया सादिया साहिबा। कराची की थोड़ी बात कर लेते हैं। कराची की बात करें तो वहाँ पे बारिश की फोरकास्ट तो ज़रूर है, लेकिन कराची का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो 45 मिलीमीटर फी घंटा से ज़ायद बारिश बर्दाश्त नहीं कर सकता। सो क्या सूरत हाल है कराची में? इंतजामिया क्या कर रही है इससे निपटने के लिए? ड्रेनेज के हवाले से, नालों के हवाले से, सफाई, इमरजेंसी टीम्स की तैनाती, ये तमाम तर चीज़ें कुछ कर रही है इंतजामिया कराची को लेकर? देखिए, अव्वल तो
जो इस वक्त ये सैलाबी फ्लडिंग का मामला है, ये तो देखें कोटरी डाउन स्ट्रीम के बाद वो पानी समंदर में जाएगा, वहां से तो कराची को कोई खतरा लाहक नहीं है। लेकिन मेट ऑफिस प्रिडिक्ट कर रहा है कि शायद एक कोई बरसात का बड़ा स्पेल कराची को हिट कर सकता है। उसके लिए देखें सिंध हुकूमत मुकम्मल तौर पे, केएमसी मुकम्मल तौर पर तैयार है। जो लोग पिछली बरसात की बात करते हैं, चंद घंटों में, मेरा ख्याल से 2 घंटे में 200+ बारिश हुई, जिसके लिए पाकिस्तान के किसी शहर की कैपेसिटी नहीं है। और लेकिन जैसे ही बारिश रुकी 3-4 घंटे में शहर से पानी उतर गया। जो लोग ये बात करते हैं कि सिंध हुकूमत या केएमसी ने नालों की सफाई नहीं कराई थी, वो गलत बयानी करते। हाँ, टाउन्स में प्रॉब्लम है और जिसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है। 13 अरब रुपए टाउन्स को दिए गए, ना उन्होंने रोड के इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम किया और ना नालों की सफाई पे काम किया। तो सीएम साहब ने उसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए कहा है। केएमसी ने नाले साफ किए थे जब भी 4 से 5 घंटे में इस शहर की जो मेन आर्टरीज थी उससे पानी उतर गया था। हम पूरी तरह से तैयार हैं। कराची में भी तमाम इदारे हाई अलर्ट पर हैं, जो भी इमरजेंसी के इदारे हैं, और जो फ्लड इफेक्टेड एरियाज हो सकते हैं गुड्डू से तो सादिया साहिबा, जिस तरह से आप कह रही हैं कि तमाम इदारे भी अलर्ट हैं, लेकिन इसके साथ मुझे ये भी बता दें कि आवाम के लिए भी तमाम तर वार्निंग्स या आगाही सिस्टम के हवाले से मुहिम चलाई जा रही है ताकि लोगों को बर वक्त महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा सके। जी, टीवी के जरिए जो है वो आज भी सीएम साहब ने लोगों से रिक्वेस्ट की है, क्योंकि देखिए कच्चे का इलाका तो हर सूरत में डूबेगा। उनकी इवैक्यूएशन का काम शुरू कर दिया गया है गुड्डू से सखर के दरमियान, क्योंकि वो मंगल और बुध की दरमियानी शब है। बाकी भी लोगों को इत्तला दी जा रही है और ये रिक्वेस्ट की जा रही है कि वो पानी जिन इलाकों में एक्सपेक्टेड है कि दाखिल होगा, वो इलाके वो अगर पानी से दूर रहे, वो फैमिलीज अगर इवैक्यूएट कर दें तो ज़्यादा बेहतर होगा। इंतज़ामिया के साथ जो है लोगों को ताउन करना चाहिए। और दूसरा जो एक के पैनिक क्रिएट नहीं करना चाहिए। और जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध का ठीक हो गया। थैंक यू सो मच। सादिया साथ मौजूद थी तर्जुमान सिंध हुकूमत, जो कि सिंध के इंतजाम के हवाले से हमें आगाह कर रही थी। ख़वातीन और हज़रात, यहाँ पे वक्त बचाते हैं, एक शॉर्ट सी कमर्शियल ब्रेक की जाइएगा नहीं, क्योंकि वापस आके हमने क्रिकेट के ऊपर बात करेंगे। स्टे विद अस।